हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल के एक नई वीडियो में। आज दोस्तों हमने एक प्रोटोन का वायरलेस स्पीकर है ब्लूटूथ वाला, और इसका मॉडल है P10 का है। तो दोस्तों ये मैंने ऑर्डर किया था अमेज़न पे, जो कि मैं 2 दिन पहले किया था। डिलीवरी थोड़ी लेट हो गई क्योंकि लोकेशन के हिसाब से बता रहा था मुंबई से आया। तो उसके बाद आज मुझे ये डिलीवर हो गया। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो मेरा एड्रेस था वो सब कुछ है। और चलिए अब इसको हम आज इस वीडियो में अनबॉक्स करने वाले हैं। तो चलिए हम इसको आप लोगों को खोल के दिखाते हैं हमारा जो है वायरलेस स्पीकर कैसा है। चलिए इसे हम खोल लेते हैं। तो देखिए इसके अंदर से एक और क्लिप निकलती है जिसमें मेरा एड्रेस है और यही सब कुछ है, बिल है और इसका, और ये रहा इसका बॉक्स, ये आप देख सकते हैं, ये देख सकते हैं। और यहाँ पे इसके बारे में कुछ मैनुअल दिया हुआ है, आप इसको देख सकते हैं। तो चलिए अब इसको हम बॉक्स को ओपन करते हैं यहाँ से। तो शायद यहाँ पे कुछ लगा हुआ टेप है, तो ये देखिए ओपन हो चुका है। ये देखिए यहाँ पे हमें कुछ मिल रहा है देखने को। ये रहा स्पीकर, इसको बाद में देखते हैं। यहाँ पे देखिए एक हमें ये चार्जिंग केबल मिल रही है, डाटा केबल जो है। और यहाँ पे एक इसी में ही जॉइंट है एक, ये जो ऑडियो लीड है ये सेम टू सेम वही काम करेगी। इसमें कोई डायरेक्ट का पॉइंट नहीं दिया हुआ है। तो चलिए इसको देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए जो हमारा पावर ऑन का बटन दिया हुआ है, इसे ऑन करने के बाद देखिए यहाँ पे लाइट जल गई। तो इसको हम ऑफ कर लेते हैं। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए मोड का बटन दिया हुआ है। इसमें 4 मोड है, एक ब्लूटूथ का है और एक AUX का है और एक FM है और एक है वो है USB का। तो चलिए यहाँ पे देखिए कॉल रिसीव करने का, इसमें माइक का भी सिस्टम, आप इससे कॉलिंग भी कर सकते हैं। और दोस्तों ये यहाँ पे इसका स्पीकर है और ये पूरा स्टील का है, पूरा मजबूत है। यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रोटोन P10 का है और मेड इन PRC। ये काफ़ी अच्छा स्पीकर है। और चलिए अब हम इसको एक बार बजा के सुन लेते हैं। और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल वाला आइकन को ज़रूर दबाइएगा।